हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने माउस के क्लिक साउंड को कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा होम स्क्रीन पर। तो चलिए, सबसे पहले आप अपने साउंड वाले आइकन पर जाकर के राइट क्लिक करके साउंड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। एक फिर नया पेज ओपन होगा, इसमें आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है एंड सिलेक्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। नीचे में नन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। फिर आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा, इसमें आपको सिलेक्ट करना है विंडो नेविगेशन स्टार्ट। आपको इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और फिर अप्लाई करके ओके कर दीजिए। अब आपके माउस का साउंड ओपन हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो आप तक पहुंच सके।